या अल्लाह, जो मुफलिस है उनको तू दौलत अता कर, जो बीमार है उनको सेहत अता कर, जो बेकार हैं उनको रोजी अता कर, जो बेकार हैं उनको रोजी अता कर। मरीजों की खातिर शिफा मांगती हूँ, करम मांगती हूँ, रहम मांगती हूँ। इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ। या अल्लाह, या अल्लाह,